वाओ गाइस, ये देखो ट्रेन। वाओ वेरी नाइस। ये देखो ट्रेन जा रहा है। और ये देखो, वाओ ये देखो हेलीकॉप्टर। ये देखो, वाओ ट्रेन आ रहा है। ये देखो घर, पेड़, और ये देखो हमारा रोड ऐसे जाएगा। वहां जाके वहां क्या हुआ यहाँ पर क्या? वाओ और एक ट्रेन। ओहो गाइस, ये देखो ये ट्रेन चला गया और यहाँ कुछ गड़बड़ है। चलो एक गाड़ी ला लेते हैं यहाँ से। ये देखो, ओहो गाइस, यहाँ पर रोड के बीच में ट्रेन का रोड किसने बिठा दिया? ओहो सॉरी यार, ऐसे कैसे होगा। चलो एक काम करते हैं, हमें यहाँ अगर जाना है इस हेलीकॉप्टर। ये देखो हेलीकॉप्टर तो आ गया लेकिन गाड़ी नहीं आ पाया। तो चलो आगे चलते हैं। और ये देखो ट्रेन चल रहा है। ये देखो वन वन पर देखते हैं। वाओ ये देखो डंपर ट्रक। वाओ वेरी नाइस, लुक एट दिस। और ये देखो स्पाइडरमैन। ये देखो वाओ, ये है बल्टी, इसको हम वहां रखते हैं। और ये देखो एलिफेंट। वाओ इसको भी हम तुम, ये देखो। और स्पाइडरमैन को हम वहां रखते हैं। और चलो, वाओ ये देखो टू टू पर क्या है देखते हैं। वाओ काऊ सबसे पहले, ओके। और ये देखो स्पाइडरमैन क्या कर रहा है। ओहो तुझे तो हम वहां बिठाएंगे। वाओ ये देखो, ओके। और यहाँ पर वाह चूल्हा भी है, गैस भी है। चलो एक काम करते हैं, इसको वहां रखते हैं, इसको गाय को भी रखते हैं और इसको भी रखते हैं। और चलो पकाते हैं। सॉरी गाय को पानी दे देता हूँ। खा खा खा। ओई ओके। और ये देखो हम अभी इसको पकाएंगे और गाय को खिलाएंगे। आजा आजा आजा। ओ गाय अभी ऐसे ऐसे खाएगा। ओहो हो, इसको हम वहाँ स्पाइडरमैन को दे देते हैं, खा ले तू। और घास को भी हम यहाँ रखते हैं। ओके चलो, वाव 3 पर आ चुके हैं हम। और ओई नो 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 नो, वाव ये क्या? ओए तू यहाँ क्या कर रहा है? उसको बचा ले बचा ले। नो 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 नो। ओके वाव सांप। नो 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 नो, तू वहाँ रुक। ओई फोर। वाव डंपर ट्रक। एक काम करते हैं, सांप को वहां हम दे देते हैं। ये देखो, ओई तू भी। ओ ओके। और तुझे वहां रखते हैं, काले। तो उसको नहीं बचाया। चलो, वाव 5 पर देखो और जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो वाव गाइस, तो सब्सक्राइब भी कर दो और लाइक भी कर दो वीडियो को। और वीडियो कैसा लगा जल्दी हमें कमेंट करके बता दीजिए। तो चलो आज के इस वीडियो में इतना ही, बाय।